माशाल्लाह माशाल्लाह, हमारे शहर में उतरा है आज कमाल का मौसम। रामायण अल्लाह रामायण अल्लाह रामायण रामायण। अच्छा जी जनाब आई दे और दूसरे भी पेने क्या पीना पिया नास ओले बर्फे ने ओले निके निके। माशाल्लाह माशाल्लाह जी, मौसम तक को बारिश लगी हुई है। क्या बात क्या बात, ज़बरदस्त माशाल्लाह जनाब। दिन है जी जुम्मे ना, ठीक है, लेकिन आज जुम्मा पढ़ने किस तरह जाऊँ, बारिश है। ओए होए होए, गड्डी भी ना कड्डी सकने, गड्डी दूर खलती है, गड्डी जी जाने जी बंदा सजी जाना वै कट रहे हैं। हूँ थोड़ी बारिश घट होगी है, बाकी व्यू तको ना माशाल्लाह जी। मंगला डैम ना कितना प्यारा व्यू है, उसकी नज़र आई रहा उसे खूबसूरत माशाल्लाह माशाल्लाह व्यूज़ देखे माशाल्लाह। ये सारा जनाब नीचे मंगला डैम है, नज़र आई रहा है बड़ा ही प्यारा तकड़े जनाब। हूँ जुम्मे की क्या स्टोरी होनी है, जुम्मा कुथा पढ़ने हैं, बिजली भी बंद। ये बड़ा रोला है जरा जड़ा ना बिजली चमकनी है या बादशाह या साफ नजर रखने बिजली बंद। बंद मतलब बंद। ओए ओए ओए, आज तो पकौड़े होने चाहिए ने, पकौड़े बनासो आज। हाय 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 अरमान साहब, पकौड़े होने चाहिए आज। पकौड़े तो नहीं जारी गल है इस मौसम में, इस ठंडे मौसम में पकौड़े तो पक्की गल होने चाहिए। जबरदस्त नाल बिजली भी कड़कनी है। हाय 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 हाय। असा जनाब कमरे जी मोटरसाइकिल तैयार किता ने। हाँ जी A1 हुई है। A1 हुई है, सही तैयार किता ने। चेक कराओ आए मैं अली गया, मैं मोटरसाइकिल मारा साफ सुथरा करी और अली चमकाई उड़िया टाकी मारी है हाली जी। जबरदस्त। चलो जी जनाब बारिश खली गई है जी, वो सब वो सूरज निकली है जी डिगा डिगा। अच्छा जी बारिश खलती है, ठीक है, बुरगिया जनाब है तो कोड़ो क्या बात फिर थोड़ियड़ जबरदस्त। अरबाज साहब दरवाज़ा खोलो, दरवाज़ा खोलो, गेट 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 मेन गेट खोलो तो जनाब निकले। आई जो जी आई जो चलो खुली क्या गेट। चलो जी बिस्मिल्लाह। उसे जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब पानी आता है तो फिर चिकड़ और स्लिप बढ़ जाता है। हाय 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 आराम स्कूल जनाब टले तो को कितना गैप है। हाय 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 माशाल्लाह मौसम बहुत प्यारा आज है, बहुत प्यारा खूबसूरत मौसम है, व्यू भी बड़े प्यारे। जुलो चलो जी बेहो बेहो तुसा भी बेहो। अल्लाह की ताद मूली नाल मूलियां आई हैं जनाब है तको जी। सर्दी का मौसम होता निमका दी मूलियां, क्या बात क्या बात। चलो जी निकले हैं, चलो जी। हाँ जी अल्लाह शुक्र जी माशाल्लाह। व्यू तको जी बड़ा ही प्यारा माशाल्लाह। डैम तो फिर चढ़ना शुरू हुई है, हूँ जी कणक लगनियां उपलियां ने भी डुबसन आगे तो बुनियां तो हुई ही कोनी। कुत्ता आ गया ये जनाब सन अपने कुत्ता पढ़िया है जुमा जबरदस्त जबरदस्त सो ठीक रही हो फिर ये तो पढ़ो बारिश तो बाद है होना। चलो जी मोटरसाइकिल भी माड़ा बंद हो गया रस्ते फिर जनाब बारिश लेट पी है निकी निकी। ओए होए होए तो कौन कपड़े सजने शुरू हुई है दोबारा फिर। ओए होए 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 शायद जुम्मे भरोसा लेट हुए हुए फुल और नमाज जोर अदा करनी पे सी, बाकी जुम्मा नहीं अदा हो सकना ये कि जिस टाइम जुम्मे का टाइम सी ना उस टाइम बारिश बहुत तेज लगी हुई थी। मस्जिद तक पहुंचने आसा सिजी गए तो कौन। ओए होए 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 बाहर तक को बारिश लगी हुई है, बर्फा निके निके गोले भी ठहरे निके निके गोले। शुक्र अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जनाब नमाज जुम्मा अदा करी किंदा आया माशाल्लाह जी। मौसम कितना खूबसूरत बनी चुका है, बारिश तो बाद जो मौसम बनना ना हाय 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 माशाल्लाह जी बहुत ही खूबसूरत। पहाड़ तक को कितने प्यारे लगने पे माशाल्लाह आपने खूबसूरती पेश करी थी बिल्कुल माशाल्लाह। इस साइड ना व्यू तक को बहुत ही खूबसूरत बहुत ही प्यारा। ये जनाब मस्जिद है, ठीक है, इधर नाल दरबार भी है ऐसे नज़र आई रही इतना सा जाना नमाज जुम्मा अदा किया। हूँ जुसा सा वो पार सामने जनाब इतने लंगर खासा, ठीक है, दरबार पर उस तो बाद फिर निकसा अगली स्टोरी फिर नाल नहीं दसा माशाल्लाह जी। हूँ जनाब साया जी लंगर खाने में लंगर खाने का आई गया लंगर माशाल्लाह खो खो असा जनाब लेट ही हैं बाकी सारे उठी चलते हैं। चलो जनाब लंगर खाने फिर सही जनाब अगली स्टोरी दसने। चलो जी जनाब लंगर शंगर खाई जुम्मा शुम्मा पढ़ी तो जनाब हूँ जाई रहा जी वापस मुड़ी घर माशाल्लाह जी। तको कितना प्यारा मौसम बनी गया, बादल तको माशाल्लाह जी माशाल्लाह।
ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਅਸੀਂ ਬੰਦੇ ਦੁਲੜ ਸ਼ਰੀਫ ਦਰਬਾਰ ਨੇ ਵੀ ਤੱਕਣੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਰੋਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬੰਨੀ ਪਈ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਰੋਡ ਕਾਫੀ ਖਰਾਬ ਸੀ, बुरी हालत सी रोड है नहीं हूँ तैयार हो सी सारी रोड कम में तक क्या इसमें सारा जारी है। ओए होए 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 सर्दी। अच्छा जी जनाब आया वापस मुड़ी दा वाले साहब ने मुड़ी लाया घर अस एक दो कम सन ते असल ने जनाब इधर बुजुर्ग अस्सलाम वालेकुम जी बुजुर्गो क्या हाल है। ये जनाब पलाका साढ़े ने ग्राने ठेकेदार इंग्लैंड दे बंदे ने सारे जानने जेह्ड़े साढ़े अगर पलाका ने ना ठीक है पलाका सरसावा उपली पलाका पलाक कड्डा ये जनाब रंगा का कम करने ठेकेदार हैं माशाल्लाह। ते अज जनाब इन्हें तकिया इन्हें बाली भी सी अग ठीक है बड़ी ज़बरदस्त जी असें लगी सी सर्दी अस बैठे हूँ सगले उसे पता वैसे भी सर्दी लगनी है। अरमान साहब इधर बैठे अस्सलाम वालेकुम जी क्या हाल है ठीक हो क्या हाल है जी ठीक हो से ठीक है कौन है कम्मै पर गए जुम्मे तो पहले छुट्टी की थी जी आज जुम्मे दिन वैसे छुट्टी करने हो ना जुम्मे छुट्टी करी थी। अच्छा अच्छा जुम्मे जनाब लोगों ने पाकिस्तान जड़ा ना इतवार की छुट्टी होनी है तो साढ़े जड़ा ना जुम्मे की छुट्टी होनी है ठीक है। मिस्त्री मजदूर छुट्टी करने जुम्मा शुम्मा पढ़ने ठीक है। तो कैसी है सर्दी फिर सर्दी माशाल्लाह बहुत ज्यादा सर्दी है जी बहुत ज्यादा हुई है बारिश भी पई है बहुत रात बारिश बहुत जबरदस्त नहीं हुई रात सारी बारिश लगी रही है जी पूरी रात बारिश लगी जी रही जी यकीन मानो रात पूरी अज जड़ा ना बारिश लगी रही है और बड़ी तेज बारिश हुई है। काफ़ी भैन भरा हर मस्जिदों में हर जगह इज्तमाही दुआ होनी सी कि बारिश हुआ है ठीक है। अज अलहमदुलिल्लाह जी बारिश हुई। इस बारिश के फ़ायदे हैं कि गंदम की फसल जी है वो उस वास्ते बड़ी ज़बरदस्त है और सुक्की सर्दी सी और सुक्की सर्दी भी हूँ खत्म हुई जाएगी बारिश चंगी हुई है। और जी सब खैर मेरा ओके है सारा कुछ बोल ही नहीं सकने घट वध बोलने बहु घट ऐसे ही बोलने आहो अस्सलाम वालेकुम जी सारे की आहो ना वाह जी अच्छा जी जनाब बुजुर्ग माशाल्लाह रहने किधर है वो गुजरात गुजरात ने गुजरात ने अच्छा जी जनाब चलो आग शाग सेकने तो आग शाग सेकने तो बाद फिर जो निक्के मोटे कम काज फिर वो कसा घर भी जाना आ थोड़ी थोड़ी जनाब धुप्प भी निकली आई है तो मैं आया वापस घर चादर शादर प्लेटी है। मैं अस जनाब एक अपडेट दें छत्तर ने उपर सब बकरियां की कोठी बनाई हुई है ठीक है। बकरियां तो सारियां लाइया सन सेल पर ठीक है अंदर डकियां होए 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 ना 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 बाहर नहीं इछना बाहर नहीं इछना बड़ा रोला आ अंदर हो चलो अंदर हो शाबाश। ये जनाब सारियां बकरियां सारियां ये होई जी फॉर सेल ठीक है सारियां होई फॉर सेल। अच्छा जी ये जनाब सारियां डकियां मौसम आज ठंड आला ना बारिश फिर ले सी ये अंदर डकियां जो बाहर कटियां ने सीधियां ऊपर जा सन जंगल फिर हुआ रोला उसी बाकी जनाब भाई हाय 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 छत्ता पर आया जनाब बड़े अरसे तो बाद मैं आपू व्यू तको बाकी असन छत्ता पर ये असन घर है ठीक है। मैं करने अपने छत्ता पर छत्ता पर व्यू तको ना कितना प्यारा है माशाल्लाह। थोड़ी थोड़ी धुप्प निकलनी है फिर बारिश चढ़नी है तो हूँ जासा घर आले बनाने पे पकौड़े किया कि मैं तो ना खाना वो बैठे हुए सारे चूल्हे को और नीचे तो क्या सी तुसा अम्मे भी फिरने लगे वे तो बाकी वो बनाए थे पकौड़े मैं माड़ा मूड को पकौड़े शकौड़े खाने ना मैं मच्छी खाई तो आया हूँ जिन्होंने को अग सेकने बैठे से उन्हें मच्छी आंदी सी तो उन्होंने को एक पीस चुकी तो मच्छी खाता सी आई पकौड़े खाने दिल नहीं करा पकौड़े में पहले खाई भी रहा तो हूँ जनाब निकल सा कोई जनाब गड्डी कट रहे हैं गड्डी भी रोड मार रहे हैं मौसम भी गड्डी भी फिरने वाला तो जुस्सा उधर पलाका पुल वाली साइड पर उधर ऐसे व्यू दसा गया कि मौसम साफ है। आज अपना देश तको जनाब कितना प्यारा लगना है माशाल्लाह। व्यू कैसे फिर साढ़े घर तो सामने ने व्यूज़ तो है ना फिर अपना इस वजह तो अपना इलाका ना बड़ा प्यार है माशाल्लाह। सारे ही भैन भरा जितने इंग्लैंड भी बैठे हुए अपने इलाके ही बड़ा मिस करने बड़ा तकने सुनने। चलो लत्तां मारनियों गेडां की बकरियां सारियां गेडे लत्तां मारनियों कट रहे ना ऊपर जासन फिर कम खराब हो जाती गेट करने बंद हो गया जी गेट बंद हो गया। ये देखो बजरी सट्टी के बड़ी बुरी जगह ओए होए चलो आओ जी मुड़ी वापस आया घर पकौड़े बनी रहने इधर सी दसने ओए माशाल्लाह माशाल्लाह है तको पकौड़े बन रहे हैं जबरदस्त। चलो जी जनाब गेट बंद हो गया फिर निकले यहाँ करूँ मोटरसाइकिल तको कितना गंदा हो गया बारिश ने मौसम में एहसाब होना है मोटरसाइकिल ना गंदे हो जाने। चलो कोई नहीं तो आएगी इंसान। चलो जी जनाब मोहतरम होना चाहिए जी गड्डी कटने वास्ते
अरमान साहब आ गए हो खाई भी आयो करूं या बाहरों खासो ना ना खाई आए क्या खाईदा आयो आज क्या खाईदा आयो खाई आए पकोड़े चिप्स घर बनाए मेरे पकोड़े हाँ साढ़े घर ही पकोड़े साढ़े घर ही पकोड़े आई कई सियाब है अरमान माड़े करा नाल ही बोल रहे ना था इसने घर ही पकोड़े साढ़े घर ही पकोड़े चलो मुर्शिद गड्डी कड्डी आंदी है जी लारी तक होना फिर हाय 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 पहाड़ों की शहजादी ठीक है मैं सब तो पहले आंदी है जनाब इसी कोई खालना प्याला भी तो है ना पेट्रोल पंप है जनाब आंदी है भाई क्या हाल है सर्दी तो नहीं ज्यादा है सेहत तबीयत फिट है पेट्रोल जनाब से ऐसा तो पहले बुआएगी ना पेट्रोल है ज़रूरी ठीक है क्योंकि पेट्रोल उसी तो गड्डी चलती ना चलो जी आज तक गणे छड़े वाह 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 क्या बात आज जनाब मैं तेरा गड्डी चलाने ला मौसम है गाने भी आज तुसा लाने हो क्या बात चलो जी चंगी गल है तुसा लो जी असा लाए ते गाने जी ओए आओ जी अच्छा जी पलाका पहुंच गया हैं जी हाय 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 मौसम सूरज भी निकली आया जनाब तक व्यू तको जनाब माशाल्लाह जी डडियाल है पुल है ना बड़ा ही प्यारा साफ मौसम है ना व्यू तको कितना खूबसूरत और प्यारा व्यू है जनाब मंगला डैम ना माशाल्लाह माशाल्लाह बाकी जरा मकान लाया था सेल पर ठीक है जरा मकान लाया सी कोठी सेल पर इस मंगला डैम नज़ारे पर ही साइड पर है कोठी जो सारे बुजुर्गों को ठीक है बंदे बड़े रब्ता करने पे आफर चलियाँ पियाँ आफर मुसलसल चलियाँ पियाँ गल बात करने हैं कुछ नसीबा च होनी कोठी जिसने नसीबा च उसी इंशाल्लाह उसने व्लॉग भी बना सा कि इस बंदे को कोठी गई है जनाब बाकी लारी जनाब थोड़ी गंदी हुई भी है पर कोई नहीं चिट्टी गड्डी ना फायदा होना है चिट्टी गंदी भी है तो चली जानी है थोड़ी बहुती ऐसे व्यू सोना नहीं है पलाक किया है कई बंदे ऐसे न साढ़े उन्हें कोई जगह नहीं लभनी बस पलाका ही लभनी है उत्थे इसदे वीडियो बनाने ठीक है बाकी पता तुसीं केड़े बंदे बनाने चलो जनाब व्यू एंजॉय करें हुण अग्गें पुलै पर जुस्सा बरसात के दिन आए मुलाकात के दिन आए हम सोच में थे जिनके उस रात के दिन आए क्या बात माशाल्लाह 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 बहुत सबकी तरह सुहादा हो गया बारिश तो बाद ऐसा लड़िया गड्डी इधर साइड पे करके ठीक है ये आगे जगह ठीक है चलो जी आए हाय आओ जी हाय हाय ठंडी हवा चल रही है क्या बात जबरदस्त हाय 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 बहुत तेज हवा आ रही है बहुत तेज हवा आया है वो सब बहुत प्यारा क्या बात इधर जनाब को वीडियो बना सा फोटो बना सा टिकटॉक की वीडियो बना सा गड्डी रात आज मैं गड्डी का फर्स्ट टाइम वीडियो बनाने जा रहा मैं कहते गड्डी अपनी अगले वीडियो नहीं बनाई आज बना पैसे लाए मेरा पैसे वाह जी वाह गड्डी और आई है जी क्या बात है यार मेहरान गड्डी आंदी ने सारे ना लेने हो अस्सलाम वालेकुम भाई क्या हाल है कोई प्राइवेसी तो नहीं कैमरा फेर ही लगने से साइड अस्सलाम वालेकुम जी क्या हाल है भाई ठीक हो सही ठीक है अल्लाह ने करो मैं ठीक ठाक हो क्या हाल है भाई ठीक हो सही ठीक है गड्डी आंदी ने फिर आज आई ना मौसम सोना 11:30 गड्डी आ चलो राउंड मारी अच्छा बड़ी माशाल्लाह सोहनी तैयार कराई भी केड़ा मॉडल है 6 मॉडल है माशाल्लाह जी गड्डी सी दसने जी बड़ी प्यारी तैयार कराई हुई है ओए होए ए खून डुलिया सारा खून खतरनाक है जबरदस्त जी माशाल्लाह बड़ी जी जबरदस्त अल्लाह नसीब करे ने बाकी बेस चलना पे टोटल ओए होए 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 क्या बात है हाय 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 जबरदस्त जी माशाल्लाह क्या बात है जबरदस्त ये का सीन है अच्छा ये हल नहीं है क्या बात है यार क्या बात है बाकी जी माशाल्लाह जी अल्लाह पाक नसीब कराए सोहनी तैयार कराई है कड़ी जा रहे हो गडियाल रहने हो शौकिया तैयार कराई ने पिंडी तू या इथों ही पिंडी तू जबरदस्त कितना खर्चा आया इस पर 4 लाख रुपया ही है 4 लाख रुपया नॉर्मल आई जाना है बाकी गड्डी माशाल्लाह जी जबरदस्त बेहतरीन है तो कौन दो जोड़ा खलते हैं बराबर साड़ी जनाब दे नाल साड़ी पीछे खलती है तो अगे ये खलती हुई है भाई और माड़ी गड्डी चेक करी रहे ठीक है गड्डी सही है
ਚਲੋ ਜੀ ਜਨਾਬ ਜਾਣੇ ਪਿਆ ਜੀ ਵਾਪਸ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਆਣੇ ਸੋ ਹਨੇਰਾ ਪਈ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਨਾਬ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਘਰ ਗੇਟ ਸਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਠੀ ਆਪਣੀ ਸੇਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗਏ ਆ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਕੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਬੰਦੇ ਆਫਰਾਂ ਕਰਨੇ ਸੁਣ ਮੈਂ ਆ ਤੱਕਾਂ ਜੀ ਕਿਆ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੀ ਕਿਆ ਬਾਣੇ ਸੋ ਰਾਬਤਾ ਕਰਨੇ ਹੁਣ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਤੱਕਣੇ ਕਿਸੇ ਨਸੀਬਾਂ ਚ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕੋਠੀ ਸੋ ਗੱਲਬਾਤ ਸਾਰਿਆਂ ਚੱਲਣੀ ਵੀ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ ਬੜੇ ਬੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਮੈਸੇਜ ਕਾਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਜਨਾਬ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵਾਪਸ ਐਂਡ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੌਗ ਇਤਨਾ ਕਿਸੇ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੁਣ ਤਾਂ ਰਾਤੀ ਉਧਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਮੀ ਲੱਗਣਾ ਕਹਿਣੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਰਾਤੀ कोई पता नहीं ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਆਸਾਨ ਨਜ਼ਰ ਚਲੋ ਜੀ ਤੱਕਣੇ ਹੈਗਾ ਜੋ ਕਿ ਕਿਆ ਸਟੋਰੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਵਲੌਗ ਨਾ ਕਰਨੇ ਐਂਡ ਉਹ ਸਟੋਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਇੱਥੇ ਕਰਿਓ ਨੇ ਐਂਡ ਚੈਨਲ पर नए चैनल करो सब्सक्राइब वीडियो करो लाइक अगर दोस्तों करो शेयर अच्छा जे प्यार जे करो कमेंट मिलता जनाब एक नए व्लॉग नाल जल्द अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा अल्लाह सुबहान व तआला।